guys, welcome to back my new channel अक्षय कुशवाहा 091 में प्रोजेक्ट पे आप लोग तो पता ही होगा। आज से नवरात्रियाँ चढ़ गई है। पहले आप लोग हार्दिक शुभकामनाएं। नवरात्रियाँ की खूब मस्ती करना, खूब खाना पीना, खूब ऐश करना। मैं अभी एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ। ये मेरा फर्स्ट प्रोजेक्ट है, देख सकते हो। बहुत ही जल्दी ये सब हो गया, इसलिए इस सब की वीडियो मैं नहीं डाल पाया गाइस। तो आप लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं ऐसा और वीडियो डालूंगा गाइस। यहाँ पर मैंने मार्क कर दिया है लाइट के लिए, इसे निकालते अभी लगाया भी नहीं क्योंकि लाइट भी नहीं लगाया गाइस। और लाइट को इस बैटरी से कनेक्ट करेंगे, मैं देख सकते हो गाइस। और इसे चिपकाने के लिए मैं यूज करता हूँ ये फेविकॉल। इसके ऊपर से फेविक्विक लगा दिया जाएगा गाइस। तब इसको इसमें लगाते हैं, ये वही लग जा। तो इसमें तो मैंने लगा दिया गाइस। इसके पहले वाले चक्कर देख सकते हो, इसमें फिट नहीं हो पाए तो मैंने हटा दिया। लेकिन इससे मैं जब एक मंदिर भी बनाऊंगा ना, मंदिर, तो उसमें कुछ ना कुछ के लिए इसे लगाऊंगा गाइस। तो अभी देख सकते हो इस ट्रैक्टर के साइड में ये है गाइस। मेरे पास एक लाइट भी है गाइस, वो कलरफुल है, देख सकते हो। लेकिन ये वाला हम लोग तो लगा नहीं सकते। तो गाइस अपन लोग अभी बहुत ही ठीक है। अभी मैं तो नहीं बता पाऊँगा कि आप लोग कहाँ से देख रहे हैं, कहाँ से नहीं। अब आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आप लोग कहाँ से देख रहे हैं, आप लोग किस जगह से, किस शहर, किस स्टेट से देखते हैं गाइस मेरी वीडियो। तो आज के लिए बहुत ही इतना काफ़ी है गाइस। आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं नवरात्रियाँ की। बाय बाय।